फ्रेंड्स, अनजाने में लोग दांतों को भींचते हैं या पीसते हैं या क्लिंचिंग कहें तो उसको हम ब्रक्सिज्म बोलते हैं। आपके साथ कोई सोया हुआ है, वो महसूस कर सकता है, दांतों की किटकिटाहट की आवाज़ भी आती है। जब ब्रक्सिज्म की प्रॉब्लम होती है तो इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आपके दांत सेंसिटिव हो जाएंगे, गम्स की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी और दांत टूट भी सकते हैं। तो इसका सबसे बढ़िया उत्तम इलाज है कि एक नाइट गार्ड लगवाएं। नाइट गार्ड इज़ ए बैरियर बिटवीन द अपर एंड लोअर टीथ, जिसको आपको घिसने से वो बचा देगी, आपके दांत टूटेंगे नहीं। और साथ के साथ जो दांतों की एक एनाटॉमिकल करेक्शन है वो अपने डेंटिस्ट के पास जाकर आप ठीक करा सकते हैं। वो कराते ही आपको ब्रक्सिज्म की जो स्थिति है वो ख़त्म हो जाएगी या कम हो जाएगी। दैट इज़ ए प्रिवेंटिव। सो फ्रेंड्स, इमीडिएट डेंटिस्ट से सलाह करें, कोई भी दिक्कत हो। I am Dr. Praveen Bhatia. I am in Janakpuri and Dwarka, New Delhi since 3 decades. Please WhatsApp your query and keep on watching my videos. Thank you very much.